हेलो दोस्तों, आज का ब्लॉग स्टार्ट कर रहा है सुबह के 6 बजे से। और 6 बजे निकल रहा है, यहाँ से निकलना है बीरगंज। तो चलिए आज चलते हैं बीरगंज। तो आज के ब्लॉग में आपको देखने को मिले काठमांडू से बीरगंज। तो चलिए चलते हैं फिर। ये रहा अपना बैग। फाइनली रूम में से निकल रहे हैं। देखिए और बस एक बाइक था और एक और बाइक था, तो गाड़ी था थोड़ा दूर आगे जाने का। तो यहाँ से पहले निकलते हैं, उसके बाद फिर चल के मिलते हैं आपके वहाँ जहाँ दूसरा बाइक है। तो फाइनली दोस्तों वहाँ पर भी पहुँच चुके हैं, और यहाँ पे पहुँचने के बाद अब यहाँ से निकलने की तैयारी हो रही है। तो बैग बना रहे थे और यहाँ से हम बैठने वाले थे ये वाले बाइक पे। तो फाइनली यहाँ से भी निकल चुके हैं। तो यहाँ फिर रुके हुए थे तेल लेने के लिए। तेल लेने के बाद टंकी फुल कर लिए और उसके बाद में फिर निकल गए। तो यहाँ पे आखिरी सीट था जो कि सिटी में था, और उसके बाद निकल गए। तो पहाड़ में एंटर करने वाले थे अब। तो पहाड़ में एंटर करने के बाद आपको दिखाते हैं मस्त मस्त व्यू। क्या मस्त मस्त व्यू आता है। अभी हम कुछ दूर आने के बाद रुके हुए थे बीच में। थोड़ा सा आवाज आ रहा था बाइक में, तो रुके हुए थे बीच में। अभी देखिए व्यू, देखिए क्या मस्त व्यू आ रहा है। तो थोड़ा देर यहाँ पर रुकने के बाद हम फिर निकल चुके थे वहाँ से। और वहाँ से निकलने के बाद व्यू देखिए क्या मस्त व्यू आ रहा था। तो यहाँ पे हम रुके हुए थे बीच में। दोनों लोग खाना खा रहे थे, हम तो रोजा थे तो हम नहीं खाए कुछ। और फिर यहाँ से निकलते हैं देखिए। और यहाँ से निकलने के बाद पहुँचेंगे फिर हथौड़ा। तो चलिए आपसे मिलते हैं फिर हथौड़ा बाजार में चल के।